गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट। आज हम चैप्टर 18 द वर्ल्ड ऑफ एनिमल के बारे में समझेंगे। चैप्टर 18 है द वर्ल्ड ऑफ एनिमल, जानवरों का संसार। चलिए हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं और इसका हिंदी मीनिंग समझते हैं। सी द पिक्चर्स एंड मार्क द रॉन्ग पार्ट ऑफ द एनिमल्स। हमें क्या करना है, इन पिक्चर्स को देखना है और इनमें से जो इन एनिमल्स का रॉन्ग पार्ट है उसको हमें टिक करना है। तो इसका ये कैट है तो इसका रंग पार्ट क्या है, ये ऊपर इसके सींग लगे हुए हैं जो कि कैट के नहीं होते हैं। ऐसे ही ये पिग, इसके ऊपर ये विंग्स लगे हुए हैं, इन पिग के भी विंग्स नहीं होते हैं। एंड इसकी ये टेल, इसकी टेल ऐसी नहीं होती है, डिफरेंट होती है। तो ये इन तीनों एनिमल्स के रॉन्ग पार्ट हैं। ओके, आप इनको सर्कल करके एंड यहाँ पे क्रॉस कर देना है आपको। चलिए चैप्टर रीड करते हैं। देयर आर डिफरेंट टाइप ऑफ एनिमल्स सी अराउंड अस। हम अपने चारों ओर अलग अलग प्रकार के जानवरों को देखते हैं। सम ऑफ देम आर बिग, सम आर स्मॉल। उनमें से कुछ बड़े होते हैं, कुछ छोटे होते हैं। सम ऑफ देम लिव ऑन लैंड। उनमें से कुछ ज़मीन पर रहते हैं। वाइल सम लिव इन वाटर। और जबकि कुछ कहाँ रहते हैं, पानी में रहते हैं। लेट्स लर्न मोर अबाउट देम। चलिए हम इनके बारे में और जानते हैं। सम एनिमल्स आर बिग। कुछ एनिमल्स होते हैं जो बड़े होते हैं। कौन कौन से होते हैं, लाइक एलिफेंट, जिराफ, व्हेल। ये बिग एनिमल्स में आते हैं ना। एलिफेंट कितना बड़ा होता है ये तो आप लोगों को पता ही है। सम एनिमल्स आर स्मॉल। कुछ एनिमल्स होते हैं जो कि छोटे होते हैं, है ना। जैसे कि माउस, चूहा, कैट, बिल्ली, रैबिट, खरगोश। ऐसे ही दीज एनिमल्स लिव ऑन लैंड। ये एनिमल्स कहाँ रहते हैं, लैंड मीन्स ज़मीन पर रहते हैं। हॉर्स, कैमल, डॉग, एलिफेंट, जिराफ, माउस, कैट, रैबिट, ये सब ज़मीन पर रहते हैं ना। ये वाटर में रहती है। हमारी जो व्हेल, ये फिश है ना, ये वाटर में रहती है, ठीक है। बाकी के जितने भी एनिमल्स हैं ये कहाँ रहते हैं, हमारे लैंड पर मीन्स ज़मीन पर। अभी इतना समझेंगे, बाकी का हम कल नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे।